आखिर कैसे मूवीज में साउंड इफेक्ट्स बनाए जाते हैं। नंबर 1, मूवीज में जो सांपों के रेंगने की आवाज होती है उसे बनाने के लिए ग्लव्स को रेत पर कुछ ऐसे रगड़ा जाता है और बाद में एडिटिंग के थ्रू उसे एकदम रियलिस्टिक बना दिया जाता है। नंबर 2, अगर आपने सुपरमैन की मूवीज देखी हैं तो आपको पता होगा कि जब सुपरमैन लैंड करता है तो कुछ इस प्रकार आवाज आती है। आपको बता दें कि इसको बनाने के लिए साउंड आर्टिस्ट एक बेसबॉल बैट को एक सूटकेस पर बहुत जोरों से मारते हैं। नंबर 3, दोस्तों आपने किसी न किसी मूवी में घोड़े के दौड़ने की आवाज तो सुनी होगी, लेकिन आपको बता दें कि ये आवाज असली नहीं होती है। दरअसल घोड़े के दौड़ने की आवाज को बनाने के लिए नारियल को कुछ इस प्रकार से जमीन पर पड़ता जाता है। नंबर 4, दोस्तों मूवीज में एक्शन सीन के दौरान जो हड्डियां टूटने की आवाज होती है उसे कुछ इस तरह रिकॉर्ड किया जाता है।